आ गए हैं सागरपुर की सोनाली गलियों में। गली नंबर 2 है ये। इधर देखेंगे आप हालत ऐसी है, पैंट तो ऊपर दिख ही रही है लोगों की। बाकी हाँ, नाले पे मिलेंगे तो गिरते हुए भी इंसान मिलेंगे। ये पूरा का पूरा कीचड़ है अभी। देखेंगे आप, पूरा वेदर ख़राब है। बाकी देखो रोडें कब तक ठीक होती है।